अस्सलाम वालेकुम। मैं आपके लिए लाई हूँ एक बहुत ही मज़ेदार रेसिपी जिसका नाम है ऑमलेट कीमा। ये बहुत जल्दी बन जाती है और ये ब्रेकफास्ट के लिए तो बिल्कुल परफेक्ट है। वीडियो स्टार्ट करने से पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। तो चलें वीडियो स्टार्ट करते हैं। चीज़ें आपको चाहिए वो हैं 2 अंडे, हाफ कप कीमा, चॉप्ड आधी दरमियानी प्याज, 1 टीस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट, 1 टीस्पून लाल मिर्च, 1 टीस्पून नमक, 1 टीस्पून काली मिर्च। अब एक पैन में उसमें ऑयल डाल लें। जब ऑयल गर्म हो जाए तो उसके अंदर प्याज डाल दें। फिर आपने प्याज को करना है मिक्स और इसके कलर चेंज होने का वेट करना है। जब कलर चेंज हो जाए तो आपने इसके अंदर डालना है कीमा। कीमे को थोड़ी देर भूनने के बाद आपने इसके अंदर डालना है लहसुन अदरक का पेस्ट, हाफ टी स्पून काली मिर्च, हाफ टी स्पून नमक, हाफ टी स्पून लाल मिर्च, हाफ टी स्पून अभी हम इसमें सारी चीज़ें डालेंगे, बाकी की हाफ स्पून हमने अंडे में डालनी है। कीमे को इतना भूनना है कि इसका कलर जो है इस तरह का हो जाए। फिर आप लेंगे 2 अंडे, उसको बीट करेंगे, उसमें हाफ टी स्पून नमक डालेंगे, हाफ टी स्पून लाल मिर्च, हाफ टी स्पून काली मिर्च और उसको बीट कर लेंगे। फिर एक पैन लेंगे, उसमें ऑयल डालेंगे, ऑयल को अच्छे से फैला लेंगे और उसको गर्म हो जाएगा। ऑयल गर्म हो जाएगा तो उसमें अंडा डालेंगे और उसको भी अच्छे से फैला लेंगे। एक साइड को आपने अच्छे से गोल्डन होने देना है। जब वो गोल्डन हो जाए तो उसकी साइड चेंज कर देनी है और दूसरी साइड को लाइट गोल्डन सा करना है। जो लाइट गोल्डन साइड है उसको आप ऊपर कर दें और ज़्यादा जो डार्क गोल्डन है उसको नीचे। फिर अंडे की एक साइड पे कीमा डाल लें। जब सारा कीमा अंडे पे डल जाए तो आपने दूसरी साइड को उस पर फोल्ड कर देना है और इसको अच्छे से प्रेस कर देना है। प्रेस करने के बाद आपने इसको डिश आउट कर लेना है और मज़ेदार ऑमलेट कीमा तैयार है। इसको आप ज़रूर ट्राई करिएगा और मुझे ज़रूर बताइएगा कि आपको ये कैसा लगा। उम्मीद करती हूँ आपको ये ज़रूर पसंद आएगा और आप इसको ट्राई भी ज़रूर करेंगे। आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। इसी तरह से मैं आपके लिए और मज़ेदार रेसिपीज़ लाती रहूँगी। डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक्स को भी फॉलो करना मत भूलिएगा। मिलते हैं अगली रेसिपी के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।